ਅਜੀ ਸਮਝੋ ਨਾਰਮਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਾਰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਵੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਫਾਦਰ ਨਾਲ ਅਗਰ ਕਨੈਕਟ ਹੋ ਅਟੈਚ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਲੇਸਿੰਗ ਆ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅਗਵੇ ਦੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਸਭ ਕੁਝ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਨ ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਸਹੀ ਇਸ ਲਈ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਯੂਹੰਨਾ 17 ਦੇ 20 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਪਿਤਾ ਮੈਂ ਪਿਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਔਰ ਪਿਤਾ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਓ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਔਰ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਪਿਤਾ ਮੈਂ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹੀ ਕਰਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਚਨ ਸੁਣਾਉਣ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਇਹ ਬਚਾਏ ਜਾਣਗੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਇਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਬਚਾਏ ਜਾਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਵਚਨ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਗਵੇ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਲੀਸਿਆ ਲਈ ਤੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਇਹ ਅਗਵੇ ਲਈ ਕਰਦਾ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੁਣਿਆ ਵਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਗਵਾ ਬਣਾ ਕੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਵਚਨ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹ ਲੋਕ ਬਦਲਦੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਵਚਨ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਆ ਇਹ ਆਪਸ 'ਚ ਖੋ ਜਾਣ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਗਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚੁੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਗਾ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਉਹ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਖੁਰਚਣ ਦੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ 10 ਸਾਲ 15 ਸਾਲ 5 ਸਾਲ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹ ਹੀ ਖਿੱਚੀ ਜਾ ਰਹੀ ਨਾ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜਨਾਨੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਹੈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਪਿਤਾ ਇੱਕ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਓ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਉਹਦੀ ਫਾਈਟ ਹੈ ਉਹਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਆਦਮ ਦੇ ਬਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇੱਕ ਸੀਗੇ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਇੱਕ ਮਨ ਸੀਗੇ ਉਹ ਦੋਨੇ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੱਕ ਸੀਗੇ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਹਵਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਹਵਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਹਵਾ ਦੇ ਕੋਲ ਦੀ ਫਲ ਖਾ ਕੇ ਆਦਮ ਨੂੰ ਖਵਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਹ ਦੋਨੇ ਫਰਮਾਏ ਗਏ ਔਰ ਦੋਨੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਉਸ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਆਦਮ ਦੇ ਬਾਗ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਫਰਮਾਇਆ ਕੌਣ ਗਿਆ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਗਿਆ ਇਕੱਲਾ ਔਰਤ ਫਰਮਾਈ ਗਈ ਉਸ ਔਰਤ ਨੇ ਉਹ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜੋ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀਤਾ ਕਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਖੁਦਾ ਨੇ ਫਿਰ ਦਇਆ ਕੀਤੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਭੇਜ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਅੱਜ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਅਗਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਅਗਰ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਖੁਦ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਤੋੜ ਅਤੇ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੋਸ਼ ਦੇ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਮਦਦਗਾਰ ਉਹ ਸਹਾਇਕ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੱਸਦਾ ਆ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਆ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦਾ ਆ ਕਿ ਛੱਡ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾ ਔਰ ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਇੱਕ ਮਨ ਹੋ ਜਾ ਥੋੜੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਕੇ ਫਿਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਹੱਥੇ ਚੜ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਲੇਸ਼ ਰਹਿੰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਸ 'ਚ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ ਕੀ ਹੋਣ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ ਇੱਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਿਤਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ 'ਚ ਤੂੰ ਮੇਰੇ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੈ ਇਹ ਆਪਸ 'ਚ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਣ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਨਾ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਏ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਆਪਸ 'ਚ ਖੋਜਣ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਅੱਜ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾ ਜਿੱਥੇ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਜਨਾਨੀ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸੁੱਖ ਹੋਊਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੋਊਗੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਅਗਰ ਜਨਾਨੀ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦਿਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਨਾ ਬੋਲੋ ਬੋਲੀ ਜਾਣ ਦਿਓ ਉਹਨੂੰ ਥੱਪ ਲੈਣ ਦਿਓ ਰੀਅਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਟਾਈਮ ਆਏਗਾ ਥੱਪ ਕੇ ਉਹਨੇ ਆਪੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਜੇ ਬੜਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜਨਾਨੀ ਦਾ ਗਾਮਾ ਚੁੱਪ ਰਹੋ ਬੋਲੋ ਨਾ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਤਿਰਸਕਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ
खुदा का वचन लिखिया कि एक जड़ा पति है वह पत्नी के सिर का ताज है। जो तुम जवाब देते हो ना मूह की बराबरी करते हो तुछ समझते हो तो परमेश्वर तुम जिन्हें मर्जी भक्ति कर लो बाइबल के अनुसार थोड़ी भक्ति व्यर्थ है। मैं तुम्हें दसदा क्योंकि इज्जत सम्मान आदर नहीं कर रहे जरा खुदा ने तुम्हें दिता और खुदा कदे भी थोड़ी उस चीजा जवाब नहीं दिता। बाइबल च लिखिया पत्नियां पति प्रेम करो और पतियां कि अपने पतियां का ध्यान रखो अपने समान। और शैतान का काम है तुहानू लड़ाना, शैतान का काम है थोड़ी फाइट करानी। मैं बहुत सारी ऐसी भैन देखिया इन्ना वधिया सब कुछ लेकिन शब्द बोली इन्नी माड़ी सुन के बंदे दा दिल करता कि मैं समझ रहे अपने मुंह से अपने शब्दों से कंट्रोल करो अगर अपने घर बनाना चाहते हो तो। एक दिन तोड़े रिजल्ट की होना वही होना जो आदम हवा ना किया और तो दूजे लोगों चुंदा वही होना। तुम मौका देंगे हो बाइबल च लिखा कि एक जुट हो जाओ एक मन हो जाओ। लिखिया कि अधीन जी च रहना है तुसी तुहाडे लई है। मैनू अज सवेरे वचन याद आ रहा है जो इस धरती से कोई भाषा नहीं सी कोई होर बोली नहीं सी कोई होर भाषा नहीं सी एक ही भाषा सी पूरी धरती से। लिखे कि निमरोद नाम का राजा सी लिखिया उन्हें लोगों अपने नाल जोड़ के एक मन हो के कहता कि आओ असी मिल के एक ऐसी बिल्डिंग बनाइए एक ऐसा घूमर बनाइए जरा धरती तो लैके स्वर्ग तक होएगा जरा धरती तो लैके कितने तक होएगा आकाश तक मरण की लोड़ नहीं पेगी असी चढ़ा थले दी और असी सीधा पर पहुंच जावे। और लिखिया वो एक मन सी की सी ओ उच्च बोलो की सी ओ एक मन सी एक बोली सी और एक जोर से उन्होंने काम भी शुरू कर दिता। की कर दिता उन्होंने काम भी शुरू कर दिता। भाषा भी एक है मन भी एक है बोली भी एक है और एक मन हो गए। उन्होंने वह बिल्डिंग बनानी शुरू कर दिती। जो उन्होंने बिल्डिंग बनानी शुरू की काम शुरू हो गया। वो खाद नहीं बना रहे थे कि असी अपना नाम करिए असी इसलिए बिल्डिंग बनानी है असी हुण धरती दे खिंडना नहीं है असी धरती दे खिलरना नहीं है असी सारे इकट्ठे रहांगे असी ऐसे बिल्डिंग बनावांगे जिहड़ी जमीन तो लैके आकाश तक आसमान तक होएगी एक ऐसी बिल्डिंग जिहड़े च असी सारे एक होके रहांगे। और काम शुरू हो गया। और की कह रहे हैं पता तुहानूं बाइबल च की लिखिया लिखिया परमेश्वर पिता कह रहे हैं। कौन कह रहे हैं उची बोलो कौन है यहोवा परमेश्वर कह रहे हैं सृष्टि रचने वाला परमेश्वर कह रहे हैं कि ये ता एक दल है एक मन है एक छोट है एक भाषा है और इन्होंने एक का कर लिया एक काम नु करना शुरू कर दिता। हुण जिहड़ा काम वे करन लग पे आ ए नामुमकिन नहीं है ए नामुमकिन नहीं है। लिखिया परमेश्वर नु स्वर्ग तो थले आना पिया की करना पिया उची बोलो उचा बोलो जरा परमेश्वर नु आना पिया खुद। और प्रभु ने आके देखिया वो एक भाषा एक शब्द एक जुट एक मन काम कर रहे वो बिल्डिंग बना रहे कितनी बिल्डिंग बन गई हो किन्ना ही किन्ने फुट तैयार भी हो गया। लिखिया परमेश्वर ने उन्होंने भाषावान गड़बड़ी कर दी की कर दी है भाषावान गड़बड़ी कर दी। एक उर्दू बोलन लग पिया एक बंगाली बोलन लग पिया एक तमिल बोलन लग पिया एक गुजराती बोलन लग पिया एक हिंदी बोलन लग पिया एक तेलुगु बोलन लग पिया एक अंग्रेजी बोलन लग पिया वो आपस के बोलिया मैच है। फिर की होया फिर जेड़ा एक मन से हो की हो गया टूट गया जेड़ा एक जुट से की हो गया हो टूट गया और वह गुम्मट उथे ही रुक गया उथे ही रुक गया हो बनया ही नहीं। परमेश्वर कह रही है एक जुट है
एक दल है, एक मन है, और जेड़ा काम शुरू किया इन्होंने इन्हें कोई नहीं रोक सकता। यहोवा नूं आना पिया परमेश्वर नूं धरती ते, और आके भाषावां च गड़बड़ी करनी पई, उन्हां दे शब्दां नूं बिगाड़ना पिया, उन्हां दे शब्दां नूं बदलना पिया, और जिद्दे ही वह शब्द बिगड़े भाषावां बदल गईआं, वह काम रुक गया। जद तुहाडे शब्द आपस च नहीं मिलदे, जद तुहाडा दिल आपस च नहीं मिलदा, जद तुसीं आपस च इक नहीं हुंदे, तुहाडे घर बिगड़, तुहाडे रिश्ते बिगड़दे आ, तुहाडा कारोबार बिगड़दा। लेकिन जब तुसीं एक जुट एक मन हो जांदे हो, सब कुछ सही हो जांदा। हालेलुया, हालेलुया, सब कुछ सेट हो जांदा अपने आप, अपने आप। कई बार मेरी लाइफ च इदां दा टाइम आंदा, मैं चुप कर जांदा, वेट करदा। समझ रहे मेरी गल? तुसीं जवाब दे सकदे हो, पर चुप हो जाओ, क्योंकि तुहाडा एक शब्द पता नहीं की कुछ बिगाड़ देगा। तुम गुस्से च कुछ गलत बोल दोगे, वो गलत बोलेगा शब्द तुहाडे परिवार को तहस नहस कर दूगा, तुहाडे फ्यूचर को तहस नहस कर दूगा, तुहाडी आने वाली जनरेशन खत्म कर सकता है। इस करके शांत रहो, घट बोलो, और परमेश्वर के वचन को समझो। परमेश्वर ने कहा जिदा मैं और पिता एक आपस च हो जाओ, जिहड़ी चर्च है वह एक हो जाए, जिहड़ा परिवार है वह एक हो जाए, जिहड़ी कलीसिया है वह अपने अगुए नाल एक हो जाए। और परमेश्वर कहता कि जो तुसी एक हो गए, मैं तुहाडे विच आवांगा। हालेलुया, हालेलुया, मैं की करांगा तुहाडे विच आवांगा, मैं तुहाडे च रहांगा, और तुसी सफल हो जाओगे। बोलो आमीन, आमीन। परिवार सफल है, ओदी सेवकाई सफल है, ओदा कैरियर सफल है, ओदे लोग सफल है, सफल इंसान। ऐसे परमेश्वर ने कहा कि जब मैं आवांगा तुहाडे विच, और जब मैं तुहाडे च आके निवास करांगा, जब मैं आके तुहाडे विच रहांगा, तद तुसी सफल हो जाओगे। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर तुहानू सफल देखना चाहते हैं, परमेश्वर तुहानू सफल करना चाहते हैं। एक जुट एक मन होने के बाद यह पॉसिबल है। जब तक तुसी चर्च आ रहे हो, तुसी चर्च आके भी अगर अपने अगुए नाल खुदा दे दास नाल अगर एक जुट एक मन नहीं हो, तुहाडी लाइफ च सफलता नहीं आनी, बाइबल कहती है। अगर तुसी परिवार विच अगर पत्नी पति नाल एक नहीं है, पति पत्नी नाल एक नहीं है, वो रिश्ता सफल नहीं है, बाइबल कहती है। अगर बच्चे मां बाप नाल एक नहीं है, वो रिश्ता सफल नहीं है, बाइबल कहती है। इस करके खुदा का वचन यह गल सिखाता है, सानू हर एक चीज में परमेश्वर का वचन अगुवाई करता, और बाइबल कहती है साडा सहायक, साडा मददगार पवित्र आत्मा जो साडे नाल रहिंदा वा। हालेलुया, हालेलुया। शैतान तो ऊपर मानदा ना, पवित्र आत्मा भी तुहाडी अगुवाई करता है। याद रखियो, तुसी शैतान दी सुनोगे, अपना परिवार अपना घर बर्बाद कर लोगे, तुसी खुदा दी सुनोगे, पवित्र आत्मा दी सुनोगे, थोड़े टाइम औखे हो जाओगे, थोड़े टाइम मुश्किल च रहोगे, लेकिन सदा सुखी रहोगे। बाइबल कहती है आमीन, हालेलुया, हालेलुया। जरूरी नहीं कि हर एक इंसान को जवाब देना, जरूरी नहीं है हर एक बोल के जवाब देना। मैं ऐसे बंदे देखे अपने जीवन दे विच, जिहड़े ओ 20 साल पुरानी गल याद करके अज भी जनानियां नूं मैंने मार दिया। अज भी तू तो ऐदा सी, वो भाई 20 साल हो गए तेरे नाल रह रही है, तेरे न्याणे हो गए, न्याणे दे भी न्याणे हो गए, हुण तां बस कर। ਉਹੀ ਗੱਲ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਵਾ, ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਟੋਰਚਰ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬੋਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਹੁਣ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ, ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਕਸਰ ਰਹਿ ਗਈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਸ ਕਰ। ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਪਤਾ, ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਲੱਗਾ ਠੀਕ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੱਢਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਸੇਮ ਇਹੀ ਆਦਤ ਜਨਾਨੀ ਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਫੜ ਲਈ ਬਸ ਛੱਡਣੇ ਨਹੀਂ, ਛੱਡਣੇ ਨਹੀਂ, ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਦੇ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਬੰਦਾ ਵੀ ਮੁੱਕ ਜਾਏ ਪਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਸ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਨ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨੂੰ ਚੁਰਾਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸੀਮਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਲਿਮਿਟ ਹੈ,
जो परमेश्वर ने समुंदर बनाया ना वो दी सीमा ठहराती साहिल कि तू आ हद क्रॉस नहीं करना, तू हद तो पार नहीं जाना। जिस दिन समुंदर अपनी हद पार कर जाता वो सुनामी का रूप धारण कर लेता वा और सब कुछ रोड़ के ले जाता नाल। उस तरह सवर है चाहे बंदा चाहे औरत, जड़िया मिस्टेक हुई बंद कर दो, गलतियां हुई खत्म कर दो, पुरानी गलों मिट्टी पा के नई शुरुआत पूरा बाइबल च लिखा जो मसीह दे विच है वो नया जीवन नई शुरुआत है। हालेलुया, पूरा खत्म करता परमेश्वर ने, तुहाडे पाप खत्म करते परमेश्वर ने, तुहाडी शर्मिंदगी खत्म करती परमेश्वर ने। हुण बस करो अपने रिश्ते को सही कर लो बस। आमीन। मैं एक गल बड़ा हैरान हाँ जो मैं देखता लोगों की लाइफ को, उन्होंने 95-97 चीजा जी वधिया कीतियां वो नहीं देखदियां। एक दो तीन चीजा जी माड़िया माड़िया में जी है ही नहीं हो देखते और फड़ी बैठे आनू ही लैके बैठे हुए हैं। वो जी 95-97 वधिया वो शैतान देखा भी नहीं दिता उधर पास, वो बलिदान नहीं देख दिता, वो प्यार नहीं देख दिता, वो दया नहीं देख दिता, वो एक दो चीजें जी है ही नहीं और तू फसा के रखा है कि कोई बाहर ना निकल पाए और कुछ लिया ही ना पाए प्रभु के कोलों की। यीशु मसीह तुहाडे नाल है, पवित्र आत्मा तुहाडा मददगार तुहाडा सहायक है और बाइबल कहती है खुदा ने अपने जन खड़े किए तो हमें सिखाने। अगर तुम फिर भी नहीं सीख रहे हो ना तो फिर तुम कोई नहीं सिखा सकता, फिर तुम कोई नहीं सिखा सकता। अभी लोगों को पता की प्रॉब्लम है, दूजे की गल तो झट विश्वास कर लेंगे अपने आते नहीं। बंद कर दो, ये खत्म कर दो अपने परिवार च कलेश, खत्म कर दो अपने परिवार दीजा। पति नूं अपने सिर का ताज जानो, ओदी इज्जत करो, ओदी ऑनर करो घर दे विच नहीं, इह नहीं कि बाहर कर रहे हो घर च नहीं कर रहे हो। बहुत सारे जो बाहर जानू जानू तो अंदर घसोन मुक्के घर जाते गाला बाहर बेबी बेबी घर जाके घसोन मुक्के। बंद कर दो, ये दिखावा दोगले ना करो, इको ही रो खुदा दे विच, इको ही रंग रखो, इको ही रूप रखो, जो बाहर वही अंदर हो। मैं तुम्हें कह रहा वा खुदा वालू दोगले लोग पसंद नहीं है, मैं तुम्हें दस देव खुदा दोगले पसंद नहीं है। तुम जिन्ने मर्जी धर्मी क्यों नहीं हो, बाइबल कहते दोगला प्रभु को नहीं ले सकता क्योंकि दोगला जो चलते हो ना खुदा उस चीज को चेड़ है। जे तू ठंडा बाइबल च लिखे ठंडा हो जा, जे गर्म है तो गर्म रह, तू दिखावा ना कर ठंडे गर्म होता दिखावा ना कर। प्रभु कहता कहता जे पापी है तो मान लो मैं पापी है, जे धर्मी है तो मैंने पता तू धर्मी है, तू अपने आप को पापी तो धर्मी ना शो कर, एक हो जाओ खुदा के सामने बस। हालेलुया, हालेलुया। एक जुट एक मन, एक जुट ते एक सुनाई नहीं देता मैनू, एक जुट ते एक मन। मैं तुहाडे विचों दी ऐसे लोग कढ़ के इत्थे खड़े कर देवां, जे मैं तुहाडी गल्लां ते दस देवां मैं दिखा देना तुसीं शर्म दे मारे अपनी शकल नहीं दिखा पाओगे किसे नूं। मैं चैलेंज करके कह रहा है पर मैं तां करूंगा नहीं, मैं तुहानूं दस देवां। तुसीं कहदे हाय मेरी प्रॉब्लम, हाय मेरी जिंदगी, और मैंने तां की होंदा वा। तुम चर्च च जाके तो बड़े वधिया होंगे, पिछे की कर दो तुम, तुम कहते हो डाकुआ नहीं देखता, तुम कहते हो परमेश्वर नहीं देखता। तुम जो कर दो ना लुको के फिर के ना चीजा खुदा जाहिर कर दें सारिया चीजा, फिर अपने गुए ने झूठ बोलते हैं, अपने फादर भी झूठ बोलनी चाहिए नहीं नहीं ऐसा नहीं है। यही कारण करके तुम्हारी लाइफ के निराशा उदासी दुख गरीबी है, यही गल्ला करके सूर्य वो बच्चा कह रहा है वर्शिप करो नच के खुल के वर्शिप करो, कोई कई अजे लत्त ही नहीं हिलदिया तो रील बनाते हैं वधिया वधिया नच के टप के फेमस होने के लिए, उत्थे तो बड़िया लत्त बाह हिलदिया वा, उत्थे तो बड़े पंजाबी हिंदी गाने चे डांस आते थोनू प्रभु के घर में आके भवन चा के वर्शिप के तोड़े लत्त नहीं हिलदिया।
जागो सोन वाले हो, दिल आ चुका है जागन का। हाले लुइया दिखावा ना करो लोगों को, जो है कि सो रो प्रभु के सामने। बस लोग कहते प्रवाह ना करो, लोग कहते प्रवाह ना करो, जो रियल हो वही रो बस खुदा दे सामने। कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं किसे दा। एक रो, एक मन, एक जुट और एक रो यीशु मसीह दे सामर्थी नाम दे विच। आमीन, आमीन, हालेलुया, हालेलुया।